यह लड़की जब अपने बॉयफ्रेंड से बात कर रही होती है तभी उसका नौकर उसकी सारी चैट को शीशे की सहायता उसकी माँ को दिखा देता है। फिर वह औरत फोन पर बात करने लग जाती है और बात करके अपनी बेटी से कहती है, अंजलि तेरे मामा का एक्सीडेंट हो गया है, मुझे आने में 2-4 दिन लग जाएंगे और तू अपना ध्यान रखना। अच्छा अब मैं चलती हूँ, और वहाँ से चली जाती है। फिर लड़की सोचती है माँ तो चली गई और वैसे भी उन्हें आने में 2-4 दिन लग जाएंगे, इससे अच्छा मैं अपने बॉयफ्रेंड को यहाँ पर बुला लेती हूँ। और कॉल करके अपने बॉयफ्रेंड को घर पर बुला लेती है और थोड़ी देर में उस लड़की का बॉयफ्रेंड घर पर आ जाता है और वह जैसे ही उसके साथ बातें करने लगती है तभी उस लड़की की माँ वहाँ पर आ जाती है। दोस्तों अब जो आगे हुआ उसे देख तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप प्रभु श्री राम के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जरूर से लिख देना। उसके बाद औरत कहती, बेटी तेरे मामा का कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ था, ये सब तो मेरा प्लान था जिससे कि मैं तेरी सच्चाई अपने सामने ला सकूं।